दोस्तों, गर्मियां शुरू हो गई हैं और इसके साथ एक डिबेट भी कि पौधों को पानी सुबह में देना है या शाम में। आप पौधों को कभी भी पानी दे सकते हैं। बस एक बात का ध्यान रखें कि पौधों को दोपहर को तेज धूप में पानी नहीं देना चाहिए। इससे पौधों को कई बार नुकसान पहुंचता है और पौधा मर भी सकता है। अगर पौधा इस तरह से दोपहर के समय मुरझा गया है, तो आप उस समय इनको पानी दे सकते हैं। वैसे अगर आपसे संभव हो, तो पानी सुबह में ही दें। इससे दो फायदे होंगे। एक की सुबह की हल्की फुल्की एक्सरसाइज हो जाएगी और दूसरा, पौधों को दोपहर के समय सबसे ज्यादा पानी की जरूरत होती है। वो जरूरत सुबह पानी देने से पूरी हो जाएंगी और पौधा कभी सूख